कोल्हापूर जिल्ह्यात एनडीआरएफची टीम आता अलर्ट झाली एनडीआरएफची ची तुकडी ठिकठिकाणी थीक जाऊन पाहणी करतात पंचगंगा नदीची पाणी पातळी चव्वेचाळीस फूट सहा इंचांवर आली त्यामुळे नागरिकांनी अधिक सतर्क राहावं अशा सूचना देण्यात आल्या दरम्यान या सगळ्या संदर्भात एनडीआरएफच्या टीमशी बातचीत केली आमचे प्रतिनिधी प्रताप नाईक तो एनडीआरएफ की टीम आता है, एक्टिव है ठीक ठिकाणी करते एनडीआरएफ ऐसी अधिकारी अपने सोबत मुझे बोलिए फिलहाल क्या स्थिति है किस तरह से पूर्व परिस्थिति दिख रही है आपको नमस्कार आपके माध्यम से सभी को यह बताना चाहेंगे कि आप जैसे देख रहे हैं कि यहाँ पे कोलापुर में जो डेंजर लेवल है उससे ऊपर ऑलरेडी हो रहा है और जितना भी रेकी कर रहे हैं उसमें एनडीआरएफ अलग अलग जगह पर जाके देख ही रही है अपना यहाँ पे स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन है आप पे शासन प्रशासन सभी तो तैयार हैं और एनडीआरएफ की टीम है हेडक्वार्टर से भी पूरा बैकअप मिल रहा है और प्रोफेशनली वेल क्वालिफाइड सभी लोग हैं लेकिन लोगों से ये अपील है कि जिस तरीके से पानी बढ़ने का डेंजर लेवल आ रहा है तो वो जितना हो सके घरों के अंदर रहें अपना समुचित व्यवस्था करके रखें और कोशिश ये करें कि बाहर ना निकलें। सभी वेल इक्विप्ड हैं और कोशिश कर रहे हैं लेकिन इसमें एक तरफा नहीं हो सकता लोगों से भी ये अपील करेंगे कि वो भी इसमें सहयोग करें आपण पाहिलं की एनडीआरएफच्या आहेत एक तुकडी जी आहे ती कोल्हापूर शहरामध्ये या ठिकाणी तैनात करण्यात आलेली आहे शिरोळ साठ्या तुकडीत दुसरी तुकडी यावी अशा प्रकारचं प्रशासनानं प्रयत्न केलेला आहे एकूणच आपण पाहतो की आता जरी कोणत्याही प्रकारची अडचण वाटत नसली तरी पण धोका कधीही येऊ शकतो त्यामुळे सर्वांनी अलर्ट रहावे अशा प्रकारच्या सूचना एनडीआरएफच्या अधिकाऱ्यांनी दिलेल्या आहेत कॅमेरा मृत्युस प्रताप नाईक जी चोवीस तास कोल्हापूर